दोस्तों इस वीडियो में दिखाया जा रहा था एक ऐसा खिलौना है कि अगर उसके नीचे से हथौड़ा मारे तो खिलौना अपने आप उछल जाता है। क्या दोस्तों ये सच है? तो इसके लिए हमें भी खिलौना चाहिए। तो दोस्तों ये बंदा खिलौना मंगा लेता है और उस खिलौने को खोल कर देखता है तो दोस्तों उसके साथ में ही दोस्तों ये हथौड़ी भी मिलती है। तो दोस्तों क्या सच्ची में ऐसा होगा या नहीं, या ये झूठ ही है? तो वो देखने से पहले अगर आप भी इस चैनल पर नए आए तो आप लोग कमेंट में बताओ कि आपको ये हथौड़ी अच्छी लगी या ये खिलौना। तो चलिए दोस्तों इसको इस पर मार कर देखते हैं या इससे पेल कर देखते हैं, क्या दोस्तों सच्ची में होगा। तो चलिए इसको पेल कर देखते हैं क्या होगा। ये देखने के लिए आप ये रेडी हो जाइए। और दोस्तों ये तो खिलौना टूट कर बिखर गया, ये तो नकली है।